आज हमारी दुकान पे सुपर बाइक आई थी। हमने इसका बैनर खोल दिया है, तो हम इसकी मीटर के तार चेंज करेंगे। मीटर नहीं चल जाता तो मीटर नट खोल रहे हैं हम। और मीटर के तार के कारण से टूटती है। इसमें तेल ओलिंग नहीं होता है, तो आप सर्विस करवाते हो तो उसमें ओलिंग करवा लो मीटर के तार में। और मीटर के तार डालते हो तो ओलिंग करवा लो। अब हम मीटर के तार चेंज करेंगे। ये नई है तार, ये नए तार है मीटर की। और हमने तार डाल दिया और उसमें डालना तेल ओलिंग, जिससे तार टूटे ना। और हमारा मीटर चालू हो गया है।